ये सूखी खांसी और बलगमी खांसी दोनों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बलगम को सीने से टुकड़े टुकड़े करके अलग करती है और सीने को साफ करती है, जिसकी वजह से खांसी से भी राहत मिलती है। साथ ही ये गले की खराश को भी ठीक करने का काम करती है। इसमें मौजूद जड़ी बूटियाँ जैसे मुलेठी, गुलेबरफशा वगैरह गले की खराश को ठीक करने में मदद करते हैं। ये सांस की नली को साफ करती है, ये बलगम को ढीला करती है और इसे बाहर निकलने में मदद करती है।